हाय दोस्तों, मैं डॉक्टर कुलदीप कुमार अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बासा अवले की। दोस्तों, बासा अवले का क्या गुण है, क्या प्रयोग है, इसके बारे में जान लें। दोस्तों, बासा अवले सभी प्रकार की खांसी, श्वास रोग, रक्त प्रदर, रक्तपित्त आदि रोगों को दूर करता है। पुरानी कफज खांसी की यह अचूक दवा है। नवीन और पुराना कफ रोग अथवा खांसी या श्वास नलिका में सूजन अगर होती है तो उसमें बहुत अच्छा लाभ पहुंचाता है। पुराने कफज रोगों में हृदय के अंदर शिथिलता आ जाती है, जो इसके सेवन से कम हो जाती है। नवीन कफज रोगों की अपेक्षा पुराने कफज रोगों में यह विशेष लाभ करता है। बच्चों को होने वाली कुकुर खांसी में 1.5 मासा की मात्रा में दिन रात में 4 बार मधु में मिलाकर चटाने से कुछ ही दिन में खांसी निर्मूल हो जाती है। इसका प्रभाव छोटी-छोटी रक्तवाहिनी नाड़ियों पर भी पड़ता है, जिससे रक्तवाहिनियों का संकोचन होकर रक्तस्राव रुक जाता है। अतः रक्तपित्त, रक्तप्रदर, खूनी बवासीर आदि में इसका बहुत ही अच्छा लाभ है। निमोनिया, इन्फ्लुएंजा आदि बीमारी ठीक होने के बाद कुछ समय तक सूखी खांसी का ठसका रहता है, जो बासा अवले का सेवन करने से वह समाप्त हो जाता है। दोस्तों, बासा अवले किसी भी कंपनी के द्वारा जो भी मार्केट में अवेलेबल हो, कोई भी कंपनी उसका बासा अवले आप लेकर आप अपने लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, इसका प्रयोग करने से आपको खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा। दोस्तों, अब इसकी मात्रा हम समझ लें। दोस्तों, इसकी मात्रा आधा-आधा चम्मच मधु के साथ यानी शहद के साथ मिलाकर लेनी है। दोस्तों, अगर आपकी खांसी ठीक नहीं होती है, तो आप अपने नज़दीकी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र या अर्बन हेल्थ फैसिलिटी पर जो भी आयुर्वेद के चिकित्सक मौजूद हों, उनसे आप आयुर्वेद चिकित्सा करा सकते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद चिकित्सा में बहुत सारी बीमारियां जिनको आपको हैवी एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको आयुर्वेद की मेडिसिन से ही काफ़ी लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से मेरा यह कहना है कि आप आयुर्वेद मेडिसिन के बारे में जानें और ट्रीटमेंट भी लें। दोस्तों, अब मैं अपने वीडियो को समाप्त करने की तरफ जा रहा हूँ और दोस्तों, मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों, आप अपने रिश्तेदारों, अपने फ्रेंड्स को यह जानकारी शेयर जरूर करना, क्योंकि दोस्तों, आयुर्वेद का प्रचार और प्रसार हमें स्वयं ही करना होगा, क्योंकि दोस्तों, आयुर्वेद से हमको बहुत अच्छे लाभ मिलते हैं मेडिसिन से। तो दोस्तों, आप आयुर्वेद का सेवन करें और आयुर्वेद